हेलो गाइज, तो क्वेश्चन है कि 20% और 30% का समतुल्य छूट कितना होगा। तो इसका फॉर्मूला देखिए, शॉर्टकट का होता है a+b माइनस a गुने b बटा 100। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ a की जगह 20 लिखेंगे, b की जगह 30 माइनस a की जगह 20 गुने b की जगह 30 बटा 100। उसी प्रकार 20 और 30 लिखेंगे 50 माइनस 3 दूना 6, तो ये हो गया 600 बटा 100। इसको काट देंगे 6 बार में, तो 50 माइनस 6 बराबर हो जाएगा जाके 44%। राइट आंसर।